सलामुअलैकुम सज्जनों ते मित्रों, मैं तुहाडा मेज़बान सज्जन ते मित्र डॉक्टर इजाज़ राणा ते तुसी देख रहे हो 45 पंजाब रंग, तुहाडा अपना पंजाबी चैनल। ते अज असी हाज़र होए हैं तुहाडी सेहत के हवाले नाल। मेरे सज्जनों, मेरे मित्रों, तुहानू पता है कि सर्दी का मौसम जारी है ते सर्दी दे विच बहुत ज़्यादा खुश्क सर्दी पै रही है। उहदे हवाले नाल असी गल करांगे। नज़ला ज़ुकाम खांसी ते बच्चों का बार बार उत्ते पेशाब करना ते बच्चे खांसी आ जाती है, रात को उठ जाते हैं सुते पे ते मावां बड़ियां परेशान हुई बच्चों के हवाले नाल कि बच्चे बहुत ज़्यादा तंग करते हैं बुखार की शक्ल दे विच, या उंज रात को उठ जाते हैं खंघ करते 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 सीने च जकरन हो जाती, दर्द हो जाती। तो उस हवाले नाल असीं गल करांगे। ते नाज़रीन, तुसीं इहनूं गौर नाल समात करना ते इहदे ते अमल करना। इंशाअल्लाह ताला मैं तुहानू अज घर दे टोटके भी दसांगा ते हर तरह का वो अमल दसांगा जिन्होंने तुसीं अपने ज़हन में बिठा लेना ते इहदे ते अमल करना। ते नाज़रीन, असीं गल शुरू करन लगे हैं। अज तुहानू पता है कि जिहड़ा मौसम जा रहा है इहदे विच नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार आम होया पिया है। ते ओह मरीज़ जिन्होंने यह मौसम च तंगी हुंदी है, जिन्होंने साह का मसला हुंदा है, दमा हो जाता है, तो जिन्होंने साह लैन च दुश्वारी हो जाती है, बार बार बुखार हो जाता है, तो खंघ होना शुरू हो जाती है, उन्होंने बहुत अहम है वीडियो है तो गौर ना जरा समात करना। नाज़रीन, पहली गल है तो अपनी तुसी डाइट नूं ना कंट्रोल च रखो। अपनी डाइट चूंकि ठंडा मौसम है, ये सानू थोड़ा जहा गर्म चीज़ां लैन की जरूरत है। वह गर्म चीज़ां नहीं है जी तुसी समझ गए हो, स्पाइसी फूड बिल्कुल डिशेज़ तो अवॉइड करो। बिल्कुल तुसी तेज़ मसाला जात यह चीज़ां नहीं खानियां। उहदे तो अलावा तुसी जिहड़े बंदियां नूं थकावट हो जाती है, बार बार बुखार हो जाता है, नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाती है, और जिहड़े बंदियां नूं या मरीज़ां नूं साह की तकलीफ होंदी है, वो कि एक तो अपना सब तो जरूरी है मास्क इस्तेमाल करे ताकि दूसरे तक चीज़ जो है ना वो फैल ना सके, वायरल इन्फेक्शन होंदी है ना। तो सैकेंड है कि वह गर्म पानी का बहुत इस्तेमाल करे, गर्म पानी ना मूँह हथ धोए, गर्म पानी ना गरारे करता रहे। ईवन इत्थों तक कि तुसी वह मरीज़ जिन्होंने साह का मसला है वह गर्म पानी पीने च भी इस्तेमाल करन। तुसी नाज़रीन देखा होगा, वो अगर ठंडी खट्टी चीज़ां अगर खाते हैं तो उन्होंने खांसी मजीद होना शुरू हो जाती है। इस हवाले ना वो पहलों तो खट्टियां तो ठंडियां चीज़ां मना करे, खट्टियां तो ठंडियां चीज़ां ना खान। दूसरा, अजकल सूप इस्तेमाल करन, सूप अंडा तुसी बॉयल करके वो तुसी लै सकते हो, दुध गर्म करके लै सकते हो। उहदे तो अलावा तुसी यखनी का इस्तेमाल कर सकते हो, तो उहदे तो अलावा तुसी ड्राई फ्रूट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इहदे च कोई हर्ज नहीं है। नाज़रीन, तुसी एहतियात करोगे तो इंशाअल्लाह ताला बच्चों को एहतियात करोगे तो यह जी सुक्की सर्दी पै रही है, इस तो तुसी परहेज़ करोगे, अवॉइड करोगे तो एहतियात ना चलोगे तो इंशाअल्लाह ताला बच्चों की सेहत भी सही रहेगी तो तुहाडी अपनी सेहत भी सही रहेगी। तो वह मरीज़ जिहड़े जल्दी थक जाते हैं, दर्दां होनियां शुरू हो जांदियां, बुखार उतरदा नहीं है, खंघ के रात सारी वो जागते रहते, उन्होंने बहुत अच्छी रेसिपी मैं दस रहा वो इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ बहुत फायदा मिलेगा। तो नाज़रीन, तुसी इंज करना कि हसबे मामूल तुसी एक कटोरी दे विच पानी ला लेना थोड़ा जिहा जिन्ना तुहानू जरूरत है। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ लौंग इस्तेमाल करने 5 ਤੋਂ 6 दाने, उस तो अलावा 2-3 ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ दालचीनी ਦੀਆਂ 3-3 इंची ਦੀਆਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਲੀਆਂ ਦੀਆਂ ਲਾ ਲੈਣੀਆਂ। ਇਸ ਤੋਂ अलावा ਤੁਸੀਂ ਜਵੈਨ भी मिक्स कर सकते हो। इस तो अलावा तुसी सौंफ भी इस्तेमाल कर सकते हो, सौंफ भी ला लेनी, जवैन भी ला लेनी है, छोटी इलायची भी पा लेनी है, वड्डी इलायची पाना चाहते हो तो वह भी ला लेनी है, वह भी विच पा लेनी, मिक्स कर लेनी। इस तो अलावा मलट्ठी भी ये मिक्स कर सकते हो, मिक्स कर लेनी है। तो इस तो अलावा नाज़रीन तुसी ना थोड़ा जिहा कट करके ना अदरक वह भी तुसी ये ना सुट लेना, विच पा लेना, विच मिक्स कर लेना। तो मैं तुहानू कितनी चीज़ां दसियां, एक सौंफ दसी है, एक इलायची दसी है, एक दालचीनी दसी है, लौंग दसे ने, अदरक दसे ने, अजवाइन दसी है। तो होर नाज़रीन तुसी इनू जो तुसी अच्छी तरह पका लेना, पकाने तो 2-3-4-5 मिनट बाद इनू तुसी भुन लेना, जिंज असीं चाह नूं भुन्नी दा भुन के। हाँ नाज़रीन, तुसी हल्की जी विच पत्ती भी पा लेनी है
ताकि ਉਹਦਾ ਟੇਸਟ ਉਹਦਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗੁੜ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਗੁੜ ਵੀ ਹਲਵੇ ਜ਼ਾਇਕਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਗੁੜ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਾ ਕਰਨ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਵਿੱਚ ਗੁੜ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਇਲ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਬਾਇਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਫਿਰ ਭੁੰਨ ਲੈਣਾ। ਭੁੰਨ ਕੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੰਘ ਰੁਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਖੰਘ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਉੱਠ ਜਾਂਦੇ, ਸੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਰੈਸਿਪੀ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਭੁੰਨ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ 2 ਚਮਚ ਜਿਵੇਂ ਨੀਮ ਕੋਸਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਗਰਮ ਗਰਮ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਗਰਮ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ 2 ਚਮਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੋਟਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾਉਣਾ ਹੈ ਸਵੇਰ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਚੀਜ਼ ਭੁੰਨੀ ਹੋਈ ਕਾਹਵਾ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਪਿਆਲੀ ਪੀ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਪੀ ਲੈਣ, ਜਾਂ ਇੱਕ ਮੱਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਉਹ ਪੀ ਸਕਦੇ ਤੇ ਉਹ ਪੀ ਲੈਣ, ਤੇ ਉਹ ਸਵੇਰ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਦੁਪਹਿਰ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਮਰਦ ਨੂੰ, ਔਰਤ ਨੂੰ, ਵੱਡੇ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੰਘ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰੁਕਦੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਾਵਾ ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ 2 ਚਮਚ ਨਾ शहद लै लेना, चाहे वो छोटी मक्खी का हो तो चाहे वड्डी मक्खी का, और लैके तो विच मिक्स करके तो फिर बच्चों को देना या वड्डियां नूं देना या अगे आउंदे नूं भी इस्तेमाल करना, वो इस्तेमाल करे तो करोगे तो इंशाअल्लाह सर्दियों च यही मामूल बना लेना अपना। खान तो बाद, खाना खान तो बाद तुसीं एक्सरसाइज करनी है, गर्म पानी इस्तेमाल करना है, तो सूप तो यखनी का ज्यादा इस्तेमाल करना है। यह जिहड़ियां फास्ट फूड चीज़ां ना, जिवें बर्गर हो गया, शवारमा हो गया, असी बड़ा तेज गोश्त मिर्च मसाले वाली चीज़ां पा के बड़े मजे मजे ना खाने नाज़रीन, वो भी चीज़ां तो जरा परहेज करो तो यखनी बना के तो ओदा यखनी बना लो, ओदा सूप बना लो। घर च हर औरत नूं, हर मर्द नूं रेसिपी इंशाअल्लाह ताला यकसा पसंद भी आएगी और पीने भी मजे मजे ना। जो तुसी इस्तेमाल करोगे, अपनी सेहत का ख्याल रखोगे, तुसी हर वो चीज़ जिहड़ी सेहत नूं नुकसान दिंदी है, वो नुकसान तो बचन लई तुसी उहनूं परहेज ते रखो, परहेज करो ओहदा, ते वो इस्तेमाल ना करो। यखनी का इस्तेमाल करो, सूप का इस्तेमाल करो, अंडा तुसी बॉयल करके वो इस्तेमाल करो। तो अंडे के उत्ते नाज़रीन तुसी चाट मसाला, मेरे सज्जनों, मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, चाट मसाला नहीं पाना ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਕਾਲੀਆਂ ਇਲਾਚੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਉੱਤੇ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣੀ, मतलब ਉਹ ਛਿੜਕਾ ਜਾਣੇ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਅੰਡਾ ਖਾਣਾ। ਐਂਜੀ ਸੂਪ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਅੰਡਾ ਮਿਲਾ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਯਖਨੀ 'ਚ ਸੂਪ 'ਚ अंडे के उत्ते, तो फिर वो कावा ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ भी इलायचियां ਤੁਸੀਂ इस्तेमाल कर सकते हो, इलायची का इस्तेमाल और काली मिर्च का इस्तेमाल। ਤੁਸੀਂ काली मिर्च ਜਿਹੜੀ है ना वो इस्तेमाल लाजमी करना, अंडे के उत्ते भी, यखनी के उत्ते भी, तो सूप के विच भी पा के, तो हर चीज़ से तुसी इस्तेमाल करो। इंशाअल्लाह ताला तुहानू इह बीमारी तो छुटकारा बहुत जल्द मिल जाएगा। तो नाज़रीन उम्मीद है तुहानू मेरी अज की रेसिपी भी पसंद आएगी, तुसी इहनू इस्तेमाल करो इंशाअल्लाह ताला। जरा नज़ला, ज़ुकाम, खंघ, बुखार उतरदा नहीं, यह भी ठीक हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह असी अगली चंगी वीडियो नाल हाज़र होवांगे। तुसी अपने मेज़बान डॉक्टर एजाज राणा नूं इजाज़त